अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम यासीन खान है और आप लोग देख रहे हैं यासीन ब्लॉग इन टच चैनल, जो कि अभी तक नया चैनल है। तो इंशाल्लाह साल 2 में ये पुराना हो जाएगा। अगर ज़िंदा रहे इंशाल्लाह हमारी कोशिश यही होगी। अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब कर दे, क्योंकि आप लोग सब्सक्राइब करेंगे, आप लोग पसंद करेंगे, तभी हम अच्छी अच्छी वीडियो आप लोगों के लिए बनाएंगे, जैसे कि और यूट्यूबर बनाते। ये इस तरह नहीं कि हमारा चैनल एकदम से मुझे महीने में 2 महीने में व्यू चाहिए, सब्सक्राइब चाहिए, साल लग जाएगा, 2 लग जाएगा, लेकिन कोशिश करेंगे अच्छी अच्छी वीडियो बनाएं, हफ्ते में बनाएं, महीने में बनाएं, अच्छी वीडियो बनाएं, क्योंकि हमारा चैनल है ब्लॉगिंग का। तो इसलिए कुछ 2 महीने 3 महीने पहले मेरे कुछ टूर पे गया था मरी, तो उसकी कुछ वीडियोस है, लेकिन वो लैंडस्केप यानी वो मैंने रिकॉर्ड किया वर्टिकल में। तो वर्टिकल में रिकॉर्ड किया, उसको कुछ एडिट करके कुछ थोड़े बहुत 2 3 4 5 मिनट की वीडियो बना के अपलोड करेंगे इंशाल्लाह। उम्मीद है आप लोगों को पसंद, क्योंकि हमारे साथ सिस्टम भी है, थोड़ा बहुत सेटअप हमने बना रखा है, जैसे कि अभी आप लोगों को बैकग्राउंड नज़र आ रहा है, ये चीज़ ग्रीन स्क्रीन और ऐसे और इक्विपमेंट इतने नहीं, नॉर्मल जो है मेरे साथ में उसी से बना रहा हूँ। और कोशिश करूँगा अगर आप लोग को पसंद आते ब्लॉग्स या कुछ भी, या तो आप लोग के फिर जो डिमांड होगा उसी हिसाब से हम एडिट करेंगे, टूर करेंगे, तो उसी हिसाब से चलेंगे। क्योंकि सब जितने यूट्यूबर जितने वीडियो, हमने भी शायद उसी यूट्यूब से देख देख के, यूट्यूबर्स को देख देख के, ब्लॉगर को देख देख के हमने स्टार्ट किया है। तो उनको देख के तो वीडियो स्टार्ट किए, लेकिन अपना टूरिज्म का, इस चीज़ का, टूर्स का अपना हर किसी का शौक होता है, यानी हर किसी को, मतलब 50% से ज़्यादा लोगों को यही शौक होता है टूरिज्म करे या पिकनिक पे जाए और घूमे फिरे। लेकिन ये यूट्यूब एक ऐसा प्लेटफॉर्म अभी आया हुआ है कि इसके ज़रिए आप लोग अपने वीडियोस और जो आप जिधर जाते हो कुछ करते हो किसी के साथ शेयर भी कर सकते हो। तो बहुत ज़बरदस्त अच्छी अच्छी वीडियो लोग अच्छे से एडिट कर लेते हैं, बहुत ज़बरदस्त। तो उनको देख के हमने चैनल तकरीबन मैंने 2013 में थिंक ये स्टार्ट किया था, कुछ सेटिंग किया था, लेकिन वीडियोस नहीं डाले थे। अगर उस टाइम स्टार्ट करते तो आज क्या पता ज़्यादा सब्सक्राइब होते, ज़्यादा वीडियोस होते, किसी और जगह घूम रहे होते। तो चलो देर ही सही, इंशाल्लाह कोशिश करेंगे। ओके, अभी मैं कुछ पिक्चर आप लोग के साथ शेयर करूंगा, जो मरी की वीडियोस है, शायद इधर भी शेयर करूँ, शायद इधर भी शेयर करूँ कुछ छोटे पिक्चर्स। और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर दें और चलते वीडियो बनाते हैं।